चलिए दोस्तों समझ लेते हैं। ये हमारे पास डक्टेबल एसी है जिसका फ़िल्टर साफ़ करना है, यानी कि हवा बाहर नहीं आ रही है, तेज़ी से हवा नहीं आ रही है। तो इसमें क्या है, तो एयर फ़िल्टर दोस्तों गंदा होता है, इसको आसानी से निकाल के साफ़ करते हैं। इसमें यही सीखेंगे हम कैसे निकालेंगे। चलिए ये देखते हैं, बैक साइड में एयर फ़िल्टर इसका लगा हुआ है। कितना गंदा है कि आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि एयर कहाँ से ही लेगा। तो चलिए हम इसको निकालना सीख लेते हैं इस वीडियो में, और किस तरीके से निकालेंगे इसमें आप देखेंगे बारीकी से। ये सागर टाइप लगा हुआ है, इसको पकड़ के खींच लेंगे और हमारा डक्टेबल मतलब एयर फिल्टर बाहर आ जाएगा। इसको आप साफ पानी से या मोटर के पानी से किसी चीज़ से धुल देंगे और फिर से उसी प्रकार से लगा देंगे। इस फिल्टर में आप गंदगी देख सकते हैं, नीचे उतार के मैंने रख दिया। गंदगी देखिए कितनी है, बहुत सारी गंदगी है। इसको धुल कर लगा देंगे। चालू।